तो हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपका वंस स्मार्ट क्लासेस जयपुर में। टॉक विद एक्सपर्ट के साथ हमारा प्रोग्राम है और आज का हमारा टॉपिक है पावर ऑफ सीएमए विद मनीष सांडपाल सर। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो में। और सर प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा हमारे इंस्टीट्यूट के बारे में बताना चाहूंगा। सर हमारा जो वंस स्मार्ट क्लासेस जयपुर है ये एक्सक्लूसिव सीएमए की प्रिपरेशन करवाता है। तीनों स्टेज हमारे फाउंडेशन इंटर और फाइनल तीनों स्टेज के हमारे कोचिंग करवाता है। हमारे ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में कोचिंग चलती है सर। तो इसी के क्रम में हमने एक कुछ सीरीज चला रखी है जिसमें हमारे टाइम टू टाइम हम एक्सपर्ट से बात करते हैं जो लेजेंड होता है हमारे सब्जेक्ट से रिलेटेड। तो उसी के रिगार्डिंग सर हमने आपसे रिक्वेस्ट की है और आपने इस बिजी शेड्यूल में ये हमारी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट किए थे, उसके लिए थैंक यू सो मच सर। तो थोड़ा सा मैं सर के बारे में इंट्रोडक्शन देना चाहूंगा। सीएमए मनीष सांडपाल सर इज अ वाइस चेयरमैन of the Institute of Post Accountant of India, NIRC, New Delhi. Sir, अभी हमारे पास हमारे साथ live जुड़े हुए हैं New Delhi से। और सर इज अ BCom PGDM FCMA Qualified Independent Director. CMA Manish Kandpal sir is a fellow member of the Institute of Post Accountant of India. Currently he is working as a managing partner in a post accounting firm Messrs MM and Associates New Delhi. He is a youngest elected representative of the Northern India Regional Council of the Institute of Post Accountant of India for the term 2019-23. He has served as a secretary NIRC during the year 2020-21 and currently he is a vice chairman of the Northern India ICI CMA and also heading Student Welfare Committee. He has more than one decade of the practical experience in internal audit, post audit, supply chain management, product costing, application of cost reduction techniques, development and implementation of post accounting system of various industry. CMA Manish Kandpal sir submitted various technical papers on various subject like health costing, manufacturing costing, captive consumption of the Institute of Post Accountant of India. Sir has been appreciated by the institute for its special contribution in finalizing the guidance notes on post records and post audit in construction industry. And sir has performed as a trainer with various professional body and government department like the Institute of Post Accountant of India, the Institute of Company Secretary of India, Department of Income Tax, NSEIN, erstwhile Commissioner of the Central Excise in various subject matters like posting, valuation, ledger scrutiny, financial analysis and fraud investigation, etc. He has served the profession as a member of the various committee of the Institute at a very young age and awarded by the Institute for his active and special contribution in the professional development. So thank you so much, sir. And I welcome, my name is CMA Mahinder Saini. I am very warm welcome to you on this program, sir. So sir, आपसे इजाजत चाहूंगा आज के इस प्रोग्राम को स्टार्ट करने से पहले। बिल्कुल बिल्कुल महिंदर जी, एंड मेरी बहुत बहुत बधाई वन स्मार्ट क्लासेस को। माई बेस्ट विशेज टू ऑल ऑफ यू। थैंक यू सो मच फॉर इन्वाइटिंग मी टूडे हियर फॉर द कन्वर्सेशन। तो सर जैसे as I mentioned in earlier said that today's our topic is just CM power of CMA. तो पावर ऑफ सीएमए से रिलेटेड अपन कुछ आज डिस्कस करेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि सीएमए होता क्या है। इफ समवन इज आस्किंग, इफ समवन इज वेटिंग और समवन इज थिंकिंग टू डू द सीएमए कोर्स, इसका एक थोड़ा सा हम आपसे भी ये भी जानेंगे और फिर ये जानेंगे कि इसकी क्या प्रोसेस है, कैसे इसको पास करते हैं, पास भी हो जाऊंगा तो क्या मेरे स्कोप है कि मैं जॉब कैसे लूंगा, क्या मेरा सेक्टर है स्कोप के लिए। इसके अलावा भी फिर मैं देखूंगा कि और भी क्या की एरिया है इसके बारे में कि स्टूडेंट को पूरा क्लैरिटी हो इस बारे में। तो सर मेरा गोइंग फॉरवर्ड या फिर स्ट्रेट फॉरवर्ड अगर बात करूं तो पहला क्वेश्चन यही है कि टेल अस समथिंग अबाउट आवर सीएमए कोर्स। सीएमए कोर्स होता क्या है, एक ब्रीफ में थोड़ा इंट्रोडक्शन। महिंदर जी, मैं इससे पहले कि इस बातचीत को आगे बढ़ाऊं, मैं एक चीज कहना चाहता हूं। वन थिंग आई वुड लाइक टू क्लैरिफाई बिफोर वी मूव विद दिस कन्वर्सेशन that whatever I'm going to state and whatever be my opinion and views during this conversation is completely based on my individual capacity. It has no relation with any institute views, opinion or with the any board organization. So ye completely mere apne individual opinion honge jo bhi aaj hum discuss karenge is conversation ke dauran, right? And aapne bada hi shandar question pucha is pe ki kya hai ye CMA course aur kis tarah se। मुझे ऐसा लगता है कि सीएमए बेसिकली कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट, राइट? और पहले इसका नाम ICWI कहा जाता था इसको, और ICWI इसलिए भी रखा गया था, अगर आपको याद होगा तो सीमा लंदन आपने सुना होगा, तो कभी वो ICWI लंदन हुआ करता था, तो इसलिए यहाँ पर वो ICWI आया
क्योंकि कॉस्टिंग को लेके यहाँ पर प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट ने इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्ट एंड वर्क्स अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया का गठन किया और उसके बाद आज उसका नाम इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्ट अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया है। और जो भी लोग इस प्रोफेशनल बॉडी से जुड़ के अपने इस एग्जाम को क्वालिफाई करते वो कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट है, बेसिकली कॉस्ट अकाउंटेंट्स। इसमें 3 स्टेजेस होती हैं, जो भी बच्चा क्वालिफाई करना चाहता है इस एग्जाम को उसको 3 स्टेजेस से होकर गुजरना होता है। एक है फाउंडेशन, जिसमें आपको 4 सब्जेक्ट देने होते हैं, एग्जाम देने होते हैं। उसके बाद आपका एक इंटरमीडिएट स्टेज आता है, राइट, एंड द थर्ड स्टेज इज फाइनल स्टेज। तो इंटरमीडिएट स्टेज में भी आपको 8 सब्जेक्ट क्वालिफाई करने होते हैं और इसमें 2 ग्रुप हैं। जरूरी नहीं है कि आपको 8वां एग्जाम एक साथ क्वालिफाई करने हैं, आप चाहे तो 4-4 एग्जाम करके उसको क्वालिफाई कर सकते हैं। तो 2 ग्रुप में इसको बांटा गया है। ऐसा ही सेम फाइनल स्टेज के साथ है, इसमें भी 8 एग्जाम आपको क्वालिफाई करने होते हैं और उस 8 एग्जाम में भी आपको 2 ग्रुप दिए गए हैं। जरूरी नहीं है कि आपको फाइनल स्टेज निकालना है तो 8वां एग्जाम एक साथ देने हैं, आप 2 ग्रुप में बांटा गया है इसको, 4 एग्जाम करके आप क्वालिफाई इसको कर सकते हैं। अब इसमें एक खास बात है कि आप जब 12th का एग्जाम देते हैं तो आप 12th का एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद ही सीएमए को ज्वाइन कर सकते हैं। सीएमए ज्वाइन करने के बाद आपको इन 3 स्टेजेस से होके गुजरना पड़ेगा, जो मैंने आपको बताया कि फाउंडेशन, इंटरमीडिएट और फाइनल स्टेज। लेकिन अगर ऐसा है कि आपने 12th क्वालिफाई किया, उसके बाद ग्रेजुएशन किया, आपने नहीं किया, तो अच्छी बात इसके साथ ये है कि जब आप ग्रेजुएशन कर लेते हैं तो ग्रेजुएशन के बाद अगर आप इसको ज्वाइन करते हैं तो आपको इसमें फाउंडेशन का जो स्टेज है, जो 4 सब्जेक्ट आपको देने थे, वो हमारे इंस्टीट्यूट ने, इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्ट अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया ने आपके लिए एग्जेम्प्ट कर दिया है। तो आपको सिर्फ इंटरमीडिएट और फाइनल स्टेज से ही होकर गुजरना होगा और जब आप इंटरमीडिएट क्वालिफाई कर लेंगे, फाइनल क्वालिफाई कर लेंगे, देन यू कैन बी अ कॉस्ट अकाउंटेंट। ओके, तो सर आपने बताया कि 3 स्टेज से आपको गुजरना होगा, फाउंडेशन, इंटर और फाइनल। सर अगर कोई, मेरा ये कंसर्न है कि हर सब्जेक्ट वाला स्टूडेंट इसको ज्वाइन कर सकता है, अगर कोई साइंस स्ट्रीम से है, कोई आर्ट्स स्ट्रीम से? करेक्ट, इसमें कोई आपके लिए बाउंडेशन नहीं है। आप आर्ट से हैं तो भी आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, आप साइंस से हैं तो भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये कोर्स सिर्फ और सिर्फ कॉमर्स बैकग्राउंड के लोगों के लिए है। Okay. ये आप तीनों बैकग्राउंड से हैं आप, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं। ओके, अगर आप ग्रेजुएट हो किसी भी स्ट्रीम से तो आप डायरेक्टली एडमिशन ले सकते हो इंटरमीडिएट। करेक्ट, एब्सोल्युटली। ओके ओके, तो सर कोई इंटरमीडिएट या फाइनल को पास करने से पहले भी कोई ट्रेनिंग्स कंपलसरी है इंस्टीट्यूट की तरफ से? Yes, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि मैंने अभी सिर्फ आपको एकेडमिकली बताया कि आपको कितने एग्जाम क्वालिफाई करने हैं, लेकिन जब आप प्रोफेशनल बनने की बात करते हैं तो जरूरी हो जाता है कि आपको प्रैक्टिकल एक्सपोजर कितना है, राइट? तो क्योंकि आप एग्जाम तो क्वालिफाई कर लेते हैं, लेकिन जब आप इंडस्ट्री के लिए काम करते हैं तो उसमें जरूरी है कि आपको एक प्रैक्टिकल एक्सपोजर हो। तो डिफरेंट तरह की आपको ट्रेनिंग यहाँ पर दी जाती है। और मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाहूंगा कि इंस्टीट्यूट ने पिछले कुछ समय से ट्रेनिंग पे बहुत ज्यादा फोकस किया है, जो कि एक बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट है किसी भी कोर्स के लिए, किसी भी प्रोफेशनल के लिए, राइट? तो अगर आपको, जैसे ही आप फाउंडेशन एग्जाम क्वालिफाई करते हैं उसके बाद आप इंटरमीडिएट में जाते हैं, तो इंटरमीडिएट क्वालिफाई करने से पहले एक हमारी स्किल ट्रेनिंग होती है, राइट? स्किल ट्रेनिंग, राइट? तो उस स्किल ट्रेनिंग में आपको क्या क्या चीजें ट्रेनिंग दी जाती है, जैसे सैप की ट्रेनिंग दी जाएगी आपको, सैप अकाउंटिंग जो सॉफ्टवेयर है, क्या क्या चीजें हैं उसमें, कैसे रन होता है, क्योंकि इंडस्ट्री इन सब चीजों में चल रही है, राइट? इन्हीं में काम कर रही है, तो किस तरह से सैप रन होता है। और सबसे बड़ी बात है कि आज की डेट पे अगर आपको एक्सेल नहीं आता है, वर्ड नहीं आता है, माइक्रोसॉफ्ट नहीं है, आपको इसका नॉलेज नहीं है, तो आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा इंडस्ट्री में सर्वाइव करना या जॉब करने के, क्योंकि आप क्वालिफाई तो आपने इतना बड़ा एग्जाम कर लिया, लेकिन प्रैक्टिकली अगर आप वीक हैं तो इंडस्ट्री हायर करने में उनको थोड़ी सी हिचक होती है। तो इसलिए इस स्किल ट्रेनिंग में आपको सैप ट्रेनिंग दी गई है, इसमें आपको एक्सेल, एमएस वर्ड और जितनी भी ये सब चीजें हैं, ये सब चीजें आपको ट्रेनिंग दी गई है। और इसके साथ साथ आपको सॉफ्ट स्किल, क्योंकि आपका प्रेजेंटेशन स्किल इज वेरी इंपॉर्टेंट, हाउ यू आर कम्युनिकेटिंग, हाउ यू आर प्रेजेंटिंग योर सेल्फ, दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, किस तरह से बातें करनी है, किस तरह से इंटरव्यू देना है, और ये सब चीजें आपको सॉफ्ट स्किल में वहां पर सिखाई जाती है। और चौथी चीज जो कि मैं अप्रिशिएट करूंगा इंस्टीट्यूट को इस चीज के लिए, कि ई फाइलिंग। तो ई फाइलिंग की किस तरह से आरओसी में फाइलिंग्स होती हैं, कई तरह के फॉर्म्स हैं, कई तरह के रिटर्न्स हैं,
उस तरह की जानकारी भी हमारे स्टूडेंट्स को मिलती है। तो मैं ये कहना चाहूंगा कि जब आप क्वालिफाई होके निकलते हैं तो आप खाली किताबों का कंटेंट लेके नहीं निकलते हैं, आप अपना एक प्रैक्टिकल एक्सपोजर भी बाहर लेके निकलते हैं। यही कारण है महेंद्र जी, मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि अभी हमने सिर्फ और सिर्फ इंस्टीट्यूट ने सैप को इंट्रोड्यूस ही किया था, तो एसेंशियल जैसी कंपनी 200 से ज्यादा कॉस्ट अकाउंटेंट्स को हायर करके गई और 22 लाख रुपए का पैकेज उन्होंने दिया। मैं लास्ट अटेम्प्ट की आपको बता रहा हूँ, लास्ट ईयर की बात, ठीक है। तो ये स्किल ट्रेनिंग का इतना फायदा है, तो ये चीजें जो है, क्योंकि आज देख रहे हैं कि देश में भी और सरकार भी स्किल ट्रेनिंग पे बहुत ज्यादा, स्किल डेवलपमेंट में काम कर रही है कि ज्यादा से ज्यादा स्किल डेवलपमेंट में काम किया जाए, तो इंस्टीट्यूट भी उस तरफ मूव ऑन हो रहा है और उसके बहुत अच्छे रिजल्ट निकल के आ रहे हैं। एंड ये तो मैंने आपको बताया कि जब आप इंटरमीडिएट एग्जाम क्लियर करते हैं, राइट, जब आप फाइनल में जाने से पहले आपको एक 15 मंथ्स की ट्रेनिंग या तो किसी कॉस्ट अकाउंटिंग फॉर्म में या इंडस्ट्री में आपको काम करना होता है, प्रैक्टिकल एक्सपोजर, क्योंकि कैसा माहौल है ऑर्गेनाइजेशंस का, राइट, कैसे वहां काम किया जाता है, प्रैक्टिकल एक्सपोजर के लिए इंडस्ट्री में वो आपको 15 महीने की ट्रेनिंग आपको कंप्लीट करनी होगी, तब आप फाइनल का एग्जाम अपना अपीयर, मतलब एग्जाम दे सकते हैं, फाइनल ग्रुप जो आपका फोर्थ ग्रुप होगा लास्ट का, राइट। सो 15 महीने की एक वो ट्रेनिंग है, प्लस एक हमारा IUTP करके एक 7 days का ट्रेनिंग प्रोग्राम और होता है जिसको हम IUTP कहेंगे, इंडस्ट्रियल ओरिएंटेशन ट्रेनिंग प्रोग्राम। इसमें इंडस्ट्री के एक्सपर्ट्स आते हैं, डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स पे वो डिस्कस करते हैं और हमारे स्टूडेंट्स को बताते हैं कि किस तरह से इंडस्ट्री में काम किया जाता है और किस तरह से वो जो अपने अपने सब्जेक्ट्स के एक्सपर्ट होते हैं वो अपने एक्सपीरियंस, अपनी नॉलेज शेयर करते हैं। तो मैं ये कहूंगा कि CMA अपने आप में एक कंप्लीट पैकेज है। तो सर आप बोल रहे हैं कि ये आपको CMA करने से पहले ये 15 मंथ की ट्रेनिंग कंपलसरी है, तो स्टूडेंट को ये ट्रेनिंग कहाँ पे कंप्लीट करनी होगी, कुछ एरियाज है तो जहाँ पे वो अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए? आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, इंस्टीट्यूट ने एक लिस्ट आइडेंटिफाई की हुई है कि किस किस एरिया में आप काम करेंगे जो कि ट्रेनिंग आपकी कंसीडर की जाएगी, राइट। आप इंस्टीट्यूट की साइट से उस लिस्ट को डाउनलोड कर सकते हैं, एक वो वाइड लिस्ट है, राइट। तो चाहे वो इंटरनल ऑडिट है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग है, टैक्सेशन है, और एक लंबी लिस्ट है। उस एरिया में जब आप ट्रेनिंग करते हैं 15 महीने की, चाहे वो कॉस्टिंग फॉर्म में हो, चाहे वो आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में हो, पब्लिक, प्राइवेट, किसी भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करते हैं, उस लिस्ट में आइडेंटिफाई किया हुआ है आप, वो फिर ट्रेनिंग आपकी 15 महीने की वहां पर कंसीडर की जाती है। ओके, तो सर आप बोल रहे हैं कि CMA बनने से पहले, अगर फाइनल एग्जाम देने से पहले आपको 15 मंथ की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग तो कंपलसरी है, क्या ये ओनली 15 मंथ है टोटल पीरियड या फिर और भी बाकी रहती है फिर इसको करना? नहीं, 15 आपको फाइनल एग्जाम देने के लिए 15 मंथ की ट्रेनिंग है, बट एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपको इंस्टीट्यूट, आप क्वालिफाई कर जाते हैं और आपको इंस्टीट्यूट की मेंबरशिप लेनी है, तो उसके लिए आपको 3 साल का एक्सपीरियंस होना जरूरी है, उसमें वो आपकी 15 मंथ्स की ट्रेनिंग डेफिनेटली कंसीडर की जाएगी, बट आपका 3 साल का एक्सपोजर होना जरूरी है इंस्टीट्यूट की मेंबरशिप लेने के लिए। मेंबरशिप के लिए आपको 3 साल की पूरी कंप्लीट करनी पड़ेगी, लेकिन फाइनल एग्जाम पास करने के लिए 15 मंथ, एब्सोल्युटली। बाद में जब आप जॉब में रहोगे तो वो भी आपकी कंसीडर हो जाएगी। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। तो आपको एक ACMA एसोसिएट कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट की आपकी एक डिग्री मिल जाएगा। ओके ओके सर, मेरा क्वेश्चन है कि जैसे अगर कोई स्टूडेंट 12th के बाद में फाउंडेशन में जाता है, उसको इंटर क्लियर करना होता है, फिर फाइनल क्लियर करना होता है, उसको ट्रेनिंग भी कंप्लीट करनी होती है इस बीच में, तो उसको ओवरऑल कितना टाइम पीरियड में, ये अगर फर्स्ट अटेम्प्ट में वो क्लियर करे तो कितना टाइम पीरियड उसको लग जाता है? देखिए, ये डिपेंड करता है। मैं अभी आपको बताऊं कि अभी आपने कोविड का टाइम देखा, एक एबनॉर्मल सिचुएशन आई, तो इस दौरान क्या हुआ कि कई बार हमें एग्जाम स्किप करने पड़े, राइट। बट अगर मैं नॉर्मल सिचुएशन की बात करूं तो अप्रोक्स 2 and 2.5 years में आपका ये पूरा हो जाता है, 2.5 साल के आसपास, 2.5 से 3 साल में ये कंप्लीट हो जाता है। ठीक है सर, ये तो हमारा CMA कंप्लीट हो गया, बन गया स्टूडेंट। तो अगर मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि व्हाट आर द करियर स्कोप आफ्टर बिकम द CMA, क्या उसके करियर स्कोप है, क्या कहां पे वो जॉब ले सकता है? महेंद्र जी, मैं आपको सही बताऊं तो जैसा मैंने आपको बताया कि ये कंप्लीट पैकेज है CMA, जो भी बच्चा आता है मैं ये कहूंगा कि उसमें उसका एक अपना एक अच्छा भविष्य वो अपना देख सकता है, ठीक है। बट मैं जो आपने बताया कि क्या स्कोप है, मैं जनरली कई जगह हम करियर काउंसलिंग के लिए जाते हैं तो बच्चों का कहना होता है कि सर जॉब में क्या स्कोप है, राइट।
तो प्राइवेट जॉब की अगर मैं बात करूं तो आज की डेट पे जितनी भी कंपनीज हैं, मैं ऐसी कोई कंपनी नहीं देखता फाइनेंस अकाउंट्स डिपार्टमेंट में या कॉमर्शियल डिपार्टमेंट में या टैक्सेशन में कि वहां पर कॉस्ट अकाउंटेंट ना हो, राइट? तो हर एक कंपनी में कॉस्ट अकाउंटेंट आज अपना एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। दूसरी तरफ काफी बच्चों का ये कहना होता है कि नहीं सर, हमें प्राइवेट जॉब नहीं करनी है, हमें तो गवर्नमेंट जॉब करनी है, राइट? तो PSU में भी हमारे, जब भी आप देखेंगे कि चाहे वो एडवर्टाइजमेंट निकलता है डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस का, राइट, PSU का महारत्न नवरत्न कंपनी है, तो उसमें हमेशा आप देखेंगे कि जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो कॉस्ट अकाउंटेंट है। और जितनी भी कंपनीज मैं कहूंगा, गेल है, सेल है, और राइट्स लिमिटेड, ONGC, पावर ग्रिड, आप इनके देखेंगे डायरेक्टर फाइनेंस, CMD, आपको कॉस्ट अकाउंटेंट है। तो आप सोच सकते हैं कि जब एक कॉस्ट अकाउंटेंट CMD और DF तक पहुंच सकता है तो उसका स्कोप कितना होगा। और फिर मैं थोड़ा सा इसमें और एड ऑन करूंगा महेंद्र जी, ये तो था जॉब का, बट कई बच्चों का ये भी अपना एक वो होता है कि नहीं सर, हमें तो UPSC से एग्जाम निकालना है, राइट, हमें तो क्लास 1 सर्विस में जाना है। ये आपको एक बात चीज, मतलब मैं आज एक बात बताना चाहता हूँ कि एक इंडियन कॉस्ट अकाउंट सर्विस नाम की एक सर्विस है जो जिसका एग्जाम UPSC के थ्रू कंडक्ट किया जाता है, और रिसेंटली अभी उसका पोस्ट भी निकली हुई है, और पहले 2024 पोस्ट निकली थी, दोबारा से 24 पोस्ट निकली, अभी रिसेंट का एडवर्टीजमेंट है, राइट? तो अगर कोई भी बच्चा अगर ये चाहता है कि वो क्लास 1 सर्विस में जाना चाहता है, तो उसके लिए ये स्पेशल सर्विस बनाई गई है, इंडियन कॉस्ट अकाउंट सर्विस, उसमें वो एग्जाम देके क्वालिफाई करके इस एग्जाम इस सर्विस को ज्वाइन कर सकता है। इसमें आप सीधा असिस्टेंट डायरेक्टर लेवल पे जाते हैं, तो ये एक बहुत ही खूबसूरत सर्विस है जो कि मतलब सरकार के साथ मिलके देश के निर्माण में कॉस्ट अकाउंटेंट जिस तरह से भागीदारी दे रहा है, तो मुझे लगता है कि ये सर्विस अपने आप में एक बड़ा रोल प्ले कर रही है उसमें, और उसमें कितने ही कॉस्ट अकाउंटेंट्स आज काम कर रहे हैं, तो स्टूडेंट्स उसमें भी जा सकते हैं। तीसरी चीज, कईयों ने कहा कि नहीं सर, हमें नौकरी करनी ही नहीं है, हम तो एकेडमिक में जाना चाहते हैं, हम तो पढ़ाना चाहते हैं, जैसे आप लोग हैं, राइट, और भी कई लोग चाहते हैं कि हम कॉलेज में प्रोफेसर बने या कुछ करें। हमारी नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज से, कॉलेजेस से हमारा टाई अप है इंस्टीट्यूट का, उसमें आप देखेंगे कि आपको PhD में एडमिशन मिल जाएगा ऑन द बेसिस ऑफ CMA, राइट? तो अगर आप एकेडमिक में जाना चाहते हैं तो भी ये एक आपका एक शानदार करियर ऑप्शन हो सकता है। चौथी, मैं इनफैक्ट प्रैक्टिस जो कि मैं खुद कर रहा हूँ, अगर कोई ये कहना चाहता है हमें कुछ नहीं करना, हमें तो अपना काम करना है, हम ना नौकरी कर सकते हैं, हम ना पढ़ा सकते, तो प्रैक्टिस उनके लिए एक ऑप्शन है जिसमें आप कंसल्टेंसी का काम कर सकते हैं, ऑडिटिंग का काम कर सकते हैं। तो ये एक खूबसूरत चीजें हैं जो कि आप कर सकते हैं, इसमें बहुत शानदार करियर ऑप्शन आपके लिए यहाँ पर है। थैंक यू सर, आपने बहुत अच्छी ये इन्फॉर्मेशन बताई कि अगर आपको CMA बन जाता है तो वो आप प्रैक्टिस में भी जा सकते हो, आप PSU में जा सकते हो जो गवर्नमेंट की कंपनीज है, आप खुद का भी स्टार्टअप स्टार्ट कर सकते हो, या फिर आप टीचिंग लाइन में जा सकते हो, राइट? तो ये हमारी अकेडमी में भी इसकी सर्विस करते हो। और एक और बात आपने बताई कि A1 जो सर्विसेज होती है, जो सिविल सर्विसेज है हमारी, जिसमें आप मिनिस्ट्री में आप वर्क करोगे तो UPSC उसकी एग्जाम लेता है, तो अभी रिसेंटली एक दो दिन पहले भी इसकी वैकेंसी निकली हुई है, उसमें आप पोस्ट अकाउंटेंट एलिजिबल है। और बड़ी बात यह है कि सर, उसमें सिलेबस केवल पोस्टिंग का होता है, ये बहुत बड़ी बात है, उसमें केवल सिलेबस पोस्टिंग का होता है, और कोई सिलेबस नहीं होता UPSC की तरफ से। पोस्टिंग जब आपने एग्जाम पास कर लिया उसके बाद में आप डायरेक्ट इंटरव्यू में आप अपीयर हो सकते हो, तो ये भी बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है एक CMA बनने के बाद। एक चीज और है इसमें इंडियन कॉस्ट अकाउंट सर्विस में महेंद्र जी, कि इसमें ऐसा नहीं है कि कोई भी आके इसको ज्वाइन कर सकता है, कि अगर मैं कहूँ कि सिंपल ग्रेजुएट, क्योंकि आपने देखा होगा किसी को IAS बनना है तो वो सिंपल कहीं से भी हो तो वो ज्वाइन कर सकता है, बट ये सर्विस सिर्फ प्रोफेशनल्स के लिए है। जो प्रोफेशनल होगा कॉस्ट अकाउंटेंट और अदर प्रोफेशनल, अकाउंटिंग प्रोफेशनल जैसे चार्टर्ड अकाउंटेंट, ये लोग इसको, यही लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं, औरों के लिए नहीं है। तो सर ये तो बात रही हमारे इंडिया की, क्या कोई CMA बनने के बाद में आउट ऑफ इंडिया भी उसके कोई स्कोप है उसके पास, वहां भी जाके वो अपने सर्विस दे सकता है? बिल्कुल, बहुत सारे लोग इस पे काम कर रहे हैं, और इतना ही नहीं है, मैं आपको ये कहूंगा कि हमारे इंस्टीट्यूट के बहुत सारे MOU साइन है बाहर की जो इंस्टीट्यूट्स हैं, और जो मतलब वहाँ के जो अकाउंटिंग बॉडीज हैं उनके साथ हमारे मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन है, जिसमें कि हमारे बहुत सारे पेपर हमारे एग्जाम्ड। आप देखिए ना ACCA, देखिए ना ACCA लंदन, वहां पर अगर कोई कॉस्ट अकाउंटेंट CMA बन जाता है और आज के डेट पे अगर ACCA करना है तो नंबर ऑफ पेपर्स आर एग्जेम्प्टेड,
तो उसको कल, और ACCA इज ए ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड अकाउंटिंग बॉडी राइट, तो मुझे ऐसा लगता है कि, और इससे पहले सीमा उसमें अभी फर्दर उस पर डिस्कशन चल रहा है उसको वापस रिन्यू करने के लिए, लेकिन सीमा लंदन के साथ भी, चार्टर्ड इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटेंट के साथ भी हमारा था, CISI के साथ भी हमारा था, तो ऐसे इंस्टीट्यूट इस पे लगातार काम कर रहा है कि जितनी भी इंटरनेशनल अकाउंटिंग बॉडीज हैं उनके साथ टाई अप किया जाए, और सो दैट कि हमारे जो कॉस्ट अकाउंटेंट है वो ग्लोबली काम कर सके, हर देश में जाके काम कर सके। गुड सर। सर मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैसे अपने इंडिया में और भी बहुत सारे कोर्स है, जैसे CS हो गया, कंपनी सेक्रेटरी, CA हो गया, और एक अपना CMA हो गया, तो सर ये तीनों का क्या डिफरेंस है, या फिर कोई CS करने वाला CMA अगर करे तो उसको कुछ बेनिफिट्स हमारे कोर्स में? यस, बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात यहाँ पर बोली कि तीन एक सेपरेट बॉडीज है, इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्ट अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया, इंस्टीट्यूट ऑफ कंपनी सेक्रेटरीज ऑफ इंडिया, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया, तो इनके बीच समय समय पर कुछ ना कुछ MOU साइन होते रहते हैं कि अगर कुछ काम कर रहे हैं या कुछ भी अगर हमें साथ में मिलके करना है तो उसमें म्यूचुअल बेनिफिट किस तरह से हो सके दोनों मेंबर्स को, दोनों इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट्स को। CS के साथ हमारे MOU साइन था जिसमें कि काफी सारे पेपर हमारे एग्जाम थे उनके लिए और उनके पेपर हमारे लिए एग्जाम थे, तो ये इस तरह के काम भी MOU हमारे टाइम टू टाइम इन लोगों के साथ होते रहते हैं, सो दैट कि आप अपनी एजुकेशन को और एक्सटेंड कर सके। परफेक्ट परफेक्ट। तो सर जो हमारा इंस्टीट्यूट है, द इंस्टीट्यूट ऑफ पोस्ट अकाउंटेंट ऑफ इंडिया, ये CMA की डिग्री को हमें प्रोवाइड करवाते हैं, ये क्या कोई और भी पोस्ट क्वालिफिकेशन हमें ये कोर्सेज देता है? राइट, जैसे अभी तक हमने, हमारी बात हुई थी कि स्किल डेवलपमेंट पे हमारे इतने सारे चीजें हम करवाते हैं, स्किल ट्रेनिंग करवाते हैं, ऐसी पोस्ट क्वालिफिकेशन भी हमारे एक एडवांस स्टडी बोर्ड है राइट, तो वो डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज हमारे करवाता है जो कि आप पोस्ट क्वालिफिकेशन कर सकते हैं। जैसे अगर मैं रिसेंटली बताऊं तो अभी इंटरनल ऑडिट पे एक एडवांस सर्टिफिकेट कोर्स निकला है राइट, डेटा एनालिटिक्स पे है, अगर कोई SAP का पावर कोर्स है राइट, तो इस तरह के, और एडवांस एक्सेल पे हमारे कोर्सेज करवाए जाते हैं, तो इस तरह के सर्टिफिकेट कोर्स हमारे बहुत सारे हैं। आप जाएंगे इंस्टीट्यूट की साइट पे, एडवांस स्टडी बोर्ड में जाएंगे तो वहां पर आपको लिस्ट ऑफ कोर्सेज मिलेंगे, पोस्ट क्वालिफिकेशन ये आप कर सकते हैं इसमें और अपनी एजुकेशन को और बढ़ा सकते हैं। परफेक्ट परफेक्ट। सर आपने पहले भी जिक्र किया था कि एक CMA बनने के लिए आपको 15 मिनट की ट्रेनिंग जरूरी होती है, उसके बाद में आपको अगर मेंबर बनना होता है तो आपको पूरी 3 साल की ट्रेनिंग कंप्लीट करनी होती है, तो सर उसको मेंबरशिप कैसे लेंगे, वो कैसे अप्लाई करेगा और बेनिफिट्स क्या है मेंबरशिप लेने का, क्योंकि कई हमारे स्टूडेंट है या फिर कई जो CMA क्वालिफाइड है, न्यूली क्वालिफाइड, उनको पता ही नहीं रहता कि मेंबरशिप क्यों नहीं जाए, वो कभी अप्लाई भी नहीं कर पाते, उनको जब अपन बोलते हैं तब वो जाके अप्लाई करते हैं, तो अगर उनको ये पता हो कि इसके बेनिफिट्स क्या है मेंबरशिप लेने के, एक बार आप जरूर बताइए। बिल्कुल ठीक है, मुझे एक बार फिर आपका ये प्रश्न बहुत शानदार लग रहा है, क्योंकि किसी भी इंस्टीट्यूट के लिए उसकी मेंबरशिप उतनी ही इम्पोर्टेंट होती है, और ये कहीं ना कहीं हम लोगों के लिए थोड़ा सा एक दुर्भाग्य रहा है इस मामले में कि हम लोग जॉब में जब जाते हैं तो भूल जाते हैं कि हमें मेंबरशिप लेनी है या फिर उसको रिन्यू करना है राइट, और क्योंकि ये इंस्टीट्यूट मेंबर्स और स्टूडेंट से ही है कहीं ना कहीं राइट, तो जितने ज़्यादा मेंबर्स होंगे, जितने स्टूडेंट्स होंगे, स्ट्रेंथ बढ़ेगी, उतना ही इंस्टीट्यूट की भी अपनी एक स्ट्रेंथ बढ़ेगी। जहां तक बात है मेंबरशिप कैसे ली जाए, महेंद्र जी आपको मैंने बताया कि 3 साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप एसोसिएट मेंबरशिप के लिए, एसोसिएट कॉस्ट अकाउंटेंट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, और इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, कुछ डॉक्यूमेंटेशन अटैच करने होते हैं, आपको अपनी फोटो और कुछ एक नॉमिनल फीस होती है वो आपको पे करनी है, और ये सब कुछ आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, ये सब कुछ आपका ऑनलाइन हो जाता है, तो आप चाहें तो इसको ऑनलाइन मेंबरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अब तो बहुत अच्छी बात है, पहले तो क्या होता था कि एक एक महीने में मेंबरशिप आती थी, दो दो महीने में, अब आपको विद इन वीक में आपके लिए आपका मेंबरशिप अलॉट हो जाता है, मेंबरशिप नंबर। सो ये एक चीज है। बेनिफिट जहां तक मैं कहूँ कि बेनिफिट तो देखिए, परिवार में जितने ज्यादा लोग जुड़ेंगे उतनी ज्यादा उस परिवार की स्ट्रेंथ बढ़ेगी, तो दूसरी चीज है कि इंस्टीट्यूट समय समय पर बहुत नॉलेज शेयरिंग प्रोग्राम्स वगैरह करवाता रहता है राइट, तो उसमें मेंबर्स को अपडेट्स जाती हैं और कब कब कहाँ कहाँ प्रोग्राम हो रहे हैं, इंस्टीट्यूट के बहुत सारे MOU साइन, जैसे अभी मैंने बताया कि आपको अगर आप क्वालिफाई हो जाते हैं तो हमारे इंटरनेशनल अकाउंटिंग बॉडीज के साथ हमारे MOU साइन है, तो वो आप उसका बेनिफिट ही तभी उठा पाएंगे जब आप मेंबर होंगे राइट, तो आप पोस्ट क्वालिफिकेशन, आपको कुछ कोर्सेज करने हैं तो आपको बेनिफिट्स तभी मिलेंगे इन सब चीजों के जब आप मेंबर होंगे। हमने कई जगह
कई सेक्टर्स में इंश्योरेंस सेक्टर के साथ, ताकि हमारे मेंबर्स को बेनिफिट मिल सके, कई हॉस्पिटल्स के साथ, कई ऑर्गेनाइज अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर्स के साथ। अभी हमने इंडिगो एयरलाइंस के साथ नॉर्थ मेंबर्स के लिए हमने एमओयू साइन करवाया। तो इसका बेनिफिट सिर्फ और सिर्फ यही था कि ऑब्जेक्टिव यही था कि हमारे मेंबर्स को बेनिफिट मिले, और वो वही कॉस्ट अकाउंटेंट इन एमओयूज का बेनिफिट ले पाता है जो कि मेंबर होगा। तो तरह तरह के हम एमओयू साइन करते हैं और आप लोगों के लिए बेनिफिट मिल सके इन सब चीजों के लिए। तो एक नॉमिनल फी आपको साल में एक बार पे करनी होती है बस। ओके सर, एक और क्वेश्चन मेरे जहन में आ रहा है और इंटरेस्टिंग भी है कि सर, एज यू नो दैट आप एक यंगेस्ट रिप्रेजेंटेटिव हो आप एनआईआरसी न्यू दिल्ली में, तो सर अगर कोई मेंबर या फिर कोई सीएमए अगर ऐसे वो आना चाहे किसी कमेटी में, राइट, वो चाहे सेंट्रल में हो चाहे रीजनल काउंसिल में हो, तो उसको क्या आना चाहिए और आपकी क्या सजेशन है उस चीज के लिए कि क्या वो अपने इंस्टीट्यूट को कंट्रीब्यूट कर सकता है उस प्लेटफॉर्म पे आकर सर? बिल्कुल ठीक बात है, और मुझे लगता है कि हर एक मेंबर में, हर एक स्टूडेंट में कुछ ना कुछ खासियत होती है, कुछ ना कुछ हर एक आदमी अपने एक एरिया में एक्सपर्ट होता है। और ये जो इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्ट अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया या इस तरह के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो है वो एक नॉलेज का पूल है, राइट। और वो नॉलेज का पूल कैसे बनता है? जब हम सारे लोग मिलते हैं, बिकॉज जरूरी नहीं है कि मैं हर एरिया में या हर सब्जेक्ट का एक्सपर्ट होऊंगा या आप हर एरिया और हर सब्जेक्ट के एक्सपर्ट होंगे। तो जरूरी है कि वो सिनर्जी तभी बनेगी जब सारे लोग एक साथ मिलेंगे और कुछ करेंगे, राइट। क्योंकि हमारे जो मेंबर्स हैं वो टैक्सेशन में भी हैं, इनकम टैक्स में भी है, जीएसटी में भी है, अकाउंट्स में भी है, कॉस्टिंग, तो हमें हर तरह के मेंबर्स को नॉलेज देनी है। उसके लिए जब तक हमारे तरह तरह के मेंबर हम लोगों के साथ नहीं जुड़ेंगे, राइट, तब तक हम ये कैसे पास ऑन कर पाएंगे? तो उसके लिए जरूरी है कि जितने भी, मेरा यही सजेशन है सभी लोगों को और जितने भी मेंबर्स हैं, चाहे यंग है सीनियर है, एंड आपने यंग की बात कही, मैं बिल्कुल कहना चाहूंगा कि इंस्टीट्यूट के साथ इन्वॉल्व होइए, इंस्टीट्यूट की एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होइए। अभी नेशनल कॉस्ट कन्वेंशन इंस्टीट्यूट ऑर्गेनाइज कर रहा है 27-28 को, और मैं सभी लोगों से अपील करूंगा कि उसको ज्वाइन कीजिए, उधर आइए, और सो दैट कि क्योंकि जब तक आप इंस्टीट्यूट से कनेक्ट नहीं होंगे, राइट, तब तक आप ये कमेटीज कहें या और जो भी चीजें हैं इंस्टीट्यूट के, उसमें आप आ नहीं पाओगे, क्योंकि आपको आना पड़ेगा, पहले कनेक्ट होना पड़ेगा और आपकी एक्सपर्टीज है वो पास ऑन करनी पड़ेगी, राइट। तो जितना आप इन्वॉल्व होंगे, मुझे लगता है कि मेंबर्स का, स्टूडेंट्स का और प्रोफेशन एज ए होल बेनिफिट होगा। तो ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़े उतना अच्छा है। सर, एक और क्वेश्चन मेरा जन में आ रहा है कि व्हाट आर द की एरियाज दैट आवर इंस्टीट्यूट शुड बी वर्क अपॉन, दैट ऐसा कोई की एरिया जो अभी है जिसकी? मैं हमेशा से एक ही चीज मानता हूं महेंद्र जी, मुझे ऐसा लगता है कि पढ़ाई आप कितनी ही कर ले, ट्रेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, राइट। ऑल्दो इंस्टीट्यूट इज वर्किंग हार्ड स्पेसिफिकली इन दिस एरिया, जैसे बताया मैंने कि स्किल ट्रेनिंग वगैरह ये सारी चीजें है, लेकिन आज भी हम, मुझे ऐसा लगता है कि हमें क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग पे ध्यान देना होगा। जो हमारे बच्चे 15 मंथ्स की ट्रेनिंग कर रहे हैं, जो बाकी हमारी जो स्किल ट्रेनिंग हो रही है, उसको इंश्योर करें कि क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग है या नहीं है। अभी रिसेंटली हमने एक, आपको आई डोंट नो कि इंफॉर्मेशन है या नहीं, एनआईआरसी से स्टूडेंट वेलफेयर कमेटी ने एक सीरीज ऑफ प्रैक्टिकल वर्कशॉप अनाउंस किया जिसमें मोर देन 700 पार्टिसिपेंट्स ने इसको ज्वाइन किया है, राइट। इसमें हम बताते हैं कि कैसे ट्रेडमार्क का रजिस्ट्रेशन होगा, राइट, कैसे कंपनी इनकॉर्पोरेशन होगी, राइट, कैसे जीएसटी रिटर्न प्रैक्टिकल। तो मुझे लगता है कि देखिए क्या होता है कि खाली एग्जाम क्लियर कर लेने से कोई आदमी फौजी नहीं बनता। फौजी तभी बनता है या कमांडो तब बनता है जब उसकी ट्रेनिंग होती है, राइट। क्योंकि हम क्यों इतना ज्यादा रिलाय करते हैं फौजियों पे? क्योंकि हमें पता है इनकी जो ट्रेनिंग है वो बहुत हार्ड है, राइट, बहुत स्ट्रांग है। तो वही मुझे ऐसा लगता है कि जो हमारी ट्रेनिंग है उसको हम इंश्योर करें जो वो क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग है या नहीं, जो स्किल ट्रेनिंग हम कर रहे हैं, जो प्रैक्टिकल वर्कशॉप्स कर रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिकल वर्कशॉप्स होनी चाहिए थ्योरेटिकल कंटेंट के साथ। तो उस पे काम करने की जरूरत है और हम लोग कर भी रहे हैं और उम्मीद करता हूं कि और ज्यादा करेंगे इन सब चीजों को। करेक्ट करेक्ट सर। सर अभी एज यू नो दैट ये मई चल रहा है मंथ, और अभी जून में हमारे सीएमए स्टूडेंट्स का एग्जाम्स नियर बाय है, केवल अभी तक कोई एक महीना और लेफ्ट है, तो आपके क्या सजेशन है, क्योंकि आप एक जिम्मेदार पद पे भी अभी एनआईआरसी में हो, तो आपका कुछ वैल्यूएबल सजेशन जो हमारे स्टूडेंट्स के लिए यूजफुल हो, क्योंकि उनके एग्जाम भी नियर बाय है अभी। मैं एक बार फिर कहना चाहूंगा कि मैं जो कुछ कह रहा हूँ वो मैं अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी पे कह रहा हूँ, इसका इंस्टीट्यूट से बहुत ज्यादा कोई, इंस्टीट्यूट से कोई लेना देना नहीं है। बट हाँ, एक सजेशन मैं जरूर देना चाहूंगा, क्योंकि अक्सर पीछे भी हमारे ऑनलाइन एग्जाम हुए तो उसमें भी मेरे पास बहुत सारे कॉल्स आते थे,
होता क्या है कि आज सोशल मीडिया का जमाना है, राइट? तो ट्विटर पे कहें या फेसबुक में कहें या और जितने भी सोशल मीडिया है बेसिकली पे, जहां पर क्या है कि तरह तरह के आप कमेंट सुनेंगे, मैसेजेस आएंगे। मेरा एक ही निवेदन है सभी बच्चों से कि जिसने पढ़ाई की है उसे परेशान होने की कतई जरूरत नहीं है। जरूरत है तो उस पढ़ाई को कंटिन्यू रखें, अपना एक प्रॉपर शेड्यूल बनाएं, और अगर सिर्फ ये एक महीना जो रह गया है सोशल मीडिया से दूर हो जाए, क्योंकि क्या होता है कि जो तरह तरह की बातें होती है वो आपको प्रभावित करती है, राइट? और जरूरी है कि अगर आपको कहीं पे कोई दिक्कत आ रही है या कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो आप जैसे जो फैकल्टीज हैं, टीचर हैं, आपसे डायरेक्ट संपर्क करें, आपसे बातचीत करें, ताकि अपना वो प्रेशर खत्म कर सके और जो उनकी क्वेरीज है वो रिजॉल्व हो सके। ये सोशल मीडिया के थ्रू ना जाएं, क्योंकि इससे आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब हो सकती है। तो मेरा ये कहना है सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दें और सोशल मीडिया से एटलीस्ट एक महीने के लिए दूर। बिल्कुल सही कह रहे हो सर बात, क्योंकि जो सोशल मीडिया भी एक प्लेटफॉर्म ऐसा बन गया है कि आपके पास ऑप्शन बहुत सारे हैं, और स्टूडेंट उस ऑप्शन में क्या हो जाता है कि फंस जाता है उस चीज, और वो प्रॉपर फिर वो प्रिपेयर हो नहीं पाती है। बाकी जैसे कई बार मैंने सुना है कि सीएमए टफ कोर्स है, बट आई एम नॉट एग्री एट ऑल, बिकॉज आई कैन से दैट सीएमए इज फॉर टफ पर्सन। आपको अपने आप को टफ होना पड़ेगा, दैट वन डे यू विल गेट सक्सेस, और आपकी जो हार्ड वर्क है वो कंटिन्यू होनी चाहिए, राइट सर? Because Thomas Alva Edison also said to great line that tomorrow is my exam but I don't care because a single sheet of paper cannot decide my future. तो ये नहीं कि मैंने केवल एक पेपर दे दिया उससे मेरा फ्यूचर डिसाइड हो जाएगा। आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा continuously, full of dedication, full of perseverance, the one day you will get success. But also that Albert Einstein also said to great line that sir कि do not try to become a successful person rather to become a person of value. आप एक सक्सेस ही मत बनो, एक वैल्यूएबल पर्सन भी बनो। अगर आप बोले कि स्टूडेंट लाइफ में वैल्यूएबल कैसे बनूं, बिल्कुल आप बनो। आपका जो करिकुलम है, जो आपका सब्जेक्ट है, उसके अलावा भी आपको हटके, जैसे सर ने भी बताया कि ट्रेनिंग भी आपको कंपलसरी है, आपको उसी टाइम पे आपको ट्रेनिंग भी लेनी होगी, आपको प्रैक्टिकल एक्सपोजर 100% लेना होगा, क्योंकि आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर जाते हो तो आपको ये भी चेक किया जाता है। वो तो आपकी डिग्री तो एक तरह की आपका क्या है कि एंट्रेंस है वहां पे जाने के लिए, कि आपको एक एंट्रेंस टिकट मिल गया कि आप वहां जाके आप एग्जाम दे सकते हो, उनका इंटरव्यू दे सकते हो, लेकिन वो ये भी देखेंगे कि आप आके हमारी इंडस्ट्री में क्या वैल्यू एडिशन कर सकते हो। तो ये आपका वैल्यूएबल आपको इस चीज में बनना होगा। सो रियली सर थैंक यू सो मच। ये स्टूडेंट्स हमारे जो भी व्यूअर्स है उनके लिए बहुत मजेदार ये वीडियो है, और इसके लिए मैं आपको फिर से थैंक यू बोलना चाहूंगा कि आपने बिजी शेड्यूल में आकर हमारे लिए टाइम निकाला। सो थैंक यू सो मच सर। छोटी सी चीज और ऐड कर रहा हूँ, प्लीज मैं आपको इंटरप्ट किया। मेरा सभी स्टूडेंट से निवेदन है कि आप जो 15 मंथ्स की ट्रेनिंग करेंगे उसके साथ बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज मत करना, उसको अच्छे से 15 मंथ्स का अपना प्रैक्टिकल ट्रेनिंग करना, क्योंकि वही आपको रियल मैनेजमेंट अकाउंटेंट बनाएगा। ट्रेनिंग इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट, सो दिस इज व्हाट आई वुड लाइक टू मेंशन हियर। थैंक यू, सो थैंक यू सो मच सर। और व्यूअर्स से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको अभी किसी चीज में डाउट है तो सर से भी अगर आप कनेक्ट होना चाहते हो, ऑब्वियसली सर इज अवेलेबल ऑलवेज, तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में भी आप अपने कमेंट कर सकते हैं। सो थैंक यू सो मच सर। Thank you, Mahinder ji. Thank you so much for being patient. Thank you.